पहले वेदर चेंजेस के साथ में कोल्ड और कफ तो जैसे मेरे लिए कॉमन हो चुका था। जैसे ही वेदर चेंज होता मैं बीमार पड़ जाता और ये साइकिल कभी खत्म ही नहीं होती थी। तभी एक दोस्त ने मुझे आयुर्वेदा सी बकथॉर्न कॉन्सेंट्रेट के बारे में बताया। मैंने क्यूरियोसिटी में इसके इंग्रेडिएंट्स और बेनिफिट्स के बारे में ऑनलाइन पढ़ा। तब मुझे पता चला कि ये विटामिन, मिनरल्स और ओमेगा फैटी एसिड्स का पावर हाउस है जो इम्यूनिटी को नेचुरली स्ट्रॉन्ग बनाता है। मैंने सोचा क्यों ना एक बार ट्राई करूं और तुरंत ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया। सिर्फ एक हफ्ते के यूज के बाद ही मुझे फर्क महसूस होने लगा। अब ना तो वेदर चेंज का असर होता है और ना ही बार बार कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम होती है। आयुर्वेदा सी बकथॉर्न कॉन्सेंट्रेट मेरे लिए गेम चेंजर साबित हुआ है और मेरी तरफ से ये हाईली रिकमेंडेड है।